बार छींकते समय रीढ़ की हड्डी टूट जाती है। डॉक्टर इसे कैसे ठीक करते हैं, आइए देखते हैं 3D एनिमेशन की मदद से। सबसे पहले इंसान को एनेस्थीसिया देकर बेहोश कर दिया जाता है। फिर इंसान के पीठ के ऊपर कटर से कट लगाया जाता है। फिर इस कटर को ओपनर से बड़ा कर लिया जाता है। उसके बाद टूटी हुई हड्डी को पिकर की मदद से सीधा कर लिया जाता है। फिर इस हड्डी के ऊपर बोन स्टिकिंग मेटल की प्लेट लगाई जाती है, जिसमें नट को लगाने के लिए पहले से कई सारे होल दिए होते हैं। फिर इस मेटल प्लेट को पिकर की हेल्प से पकड़ ली जाती है ताकि ये प्लेट हिले ना। फिर सर्जन ड्रिल की मदद से इस मेटल प्लेट में छोटे छोटे नट लगा देते हैं और लास्ट में इंसान की पीठ की होल को बंद कर दी जाती है, जिससे ये प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। 3D एनिमेशन से किसी भी टॉपिक को समझना कितना आसान है ना, तो फिर देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब बटन को दबाओ।